बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल रेमेडीज़ में। सो व्यूअर्स, रेमेडीज़ में आज हम आपके लिए लेकर आए अजवाइन। जैसा कि आपको पता है कि अजवाइन के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं और बढ़ती हुई सर्दी के लिए इसके बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा हैं। अगर आप केवी में इस्तेमाल करेंगे, इसका कोई भी ऑयल वगैरह में पैन में यूज़ करें तो इसके बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। इसकी तासीर जो है गर्म होती है। हम आपको मज़ीद बताएंगे, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देंगे अजवाइन के हवाले से। बिल्कुल भी हमारी वीडियो को स्किप ना करें और आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कर दिया करें ताकि अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचती रहे। सो व्यूअर्स, रेमेडीज़ में जो है अजवाइन, सबसे पहले आपने अजवाइन के बारे में हम आपको बेनिफिट्स बता देते हैं कि ये इसकी तासीर जो है गर्म होती है। अगर हमें मेंसेस का इशू है तब भी हम इसका कहवा वगैरह बना के पी सकते हैं। और अगर हमें सर्दी लग जाती है, जैसे सर्दी दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और बच्चों को जो है, छोटे बच्चे जिस घर में हैं उनको समझ नहीं आता कि हम क्या दें, कफ है, फ्लू है या सीने में दर्द है, उसके लिए तो ये एक घरेलू टोटका है कि आपने थोड़ी सी अजवाइन लेनी है और सेकेंडली जो है आपने सरसों का तेल लेना है, यानी ऑयल। तो एक पैन में लेके है ना, उसको थोड़ा सा गर्म कर लें और इसमें थोड़ी सी बिल्कुल जो है अजवाइन डाल के पका लें। बिल्कुल भराए ना, यानी बच्चों के लिए हाथ से हमने थोड़ी सी पैन में अजवाइन डाल के उस ऑयल को पका लेना है, गर्म कर लेना है। तो जैसे सर्दी है उसके हवाले से हमने इसका इस्तेमाल करना है। जैसे आपके बच्चे को सीने में दर्द ज़्यादा महसूस हो रहा है या ज़ुकाम, नाक बह रही है, आपके बच्चों की सर दर्द है, जो परेशान कर रहे हैं, आपको कोई काम नहीं करने दे रहे, तो आपने ये नुस्खा फ़ौरी तौर पर आज़माना है और इसके इंशाल्लाह एक ही बार के इस्तेमाल से आपके जो है बच्चों में बहुत ज़्यादा अच्छे इम्प्रूवमेंट नज़र आएंगे। तो आपने जो पैन में ऑयल पका लिया है उससे ज़रा सा ठंडा होने दें और रात को सोने से पहले अपने छोटे बच्चों की जो है कमर पर थोड़ी सी हल्के हल्के हाथों से इसकी मालिश करें, कमर पे लगाएं और इसकी जो है हल्की हल्की मालिश करें। और बाकी जो हथेलियां हैं, हाथों की हथेलियां, इन पे लगाएं, सीने पे नहीं लगाएं इस ऑयल को। और पाँव के जो है नीचे, यानी कि नीचे की जो एड़ियों की जगह है वहाँ आपने लगाना है इस ऑयल को और इससे हल्के हल्के हाथों से मालिश करना है। इंशाल्लाह एक ही बार के इस्तेमाल से जो है बहुत फ़र्क पड़ेगा। और इसके बाद हवा में नहीं रखें, बल्कि सोते हुए ऐसा करें ताकि वो आराम से इजीली सोए और पुरसुकून से नींद आएगी, कोई भी इरिटेशन नहीं होगी। इंशाल्लाह एक ही दफ़ा के इस्तेमाल से बहुत फ़र्क मिलेगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।